हर जगह लगी हुई है ना, बैरिकेड्स लगा रखे हैं। तो मुझे फील हो रहा था कहीं यार रोक ना ले, कोविड की रिपोर्ट मांग ना ले। अपना ख्याल रखना। गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम बैक टू द चैनल। मैं हूं आपका दोस्त विश्वनाथ। स्वागत करता हूं एक नए व्लॉग न्यू वीडियो में दोस्तों। तो अभी टाइम हो रहा है सुबह के 5:07 पे और मैं रूम से अपने फ्लैट से 2 किलोमीटर चल गया हूं और अभी 4039 किलोमीटर मीटर में दिखा रहा है। तो यहाँ से सबसे पहले पेट्रोल डालते हैं। पेट्रोल डालने के बाद फिर मैं मिलता हूँ। होप सो दिख रहा होगा दोस्तों आप लोगों को मीटर में 40 हो रहा है, मतलब 4040 किलोमीटर। बहुत कम चली है अपनी बाइक यार। पावर फुल करना भैया, बस जाओ पे अगेन कर दो। तो जी दोस्तों फुल टंकी हो गई है पेट्रोल, 1179 मतलब 13 लीटर की टंकी है। 1.25 लीटर ऑलरेडी था। ठीक है सर, आई मीन मैडम। भाई साहब मॉर्निंग में जो चलाने का फ़ायदा ये है बाइक का, वो आप एक तो खुला रोड मिलता है, ठीक है, और दूसरी चीज़ आपको जो हवा मिलती है ना ताज़ा, और एकदम मुझे तो दिल्ली में भी ठंड लग जाएगी सुबह के टाइम, बताओ। तो ये चीज़ पॉजिटिव लगता है मॉर्निंग टाइम में। इसलिए कहीं पे भी निकलो अगर टूर पे तो मॉर्निंग का ही शेड्यूल रखो फर्स्ट। वही बात तो जी आ रहा हूँ मैं। तो दोस्तों अब मैंने लिया है पहला ब्रेक और काफ़ी चला लिया बाइक, लगभग 65 किलोमीटर सुबह से चले हुए। अभी ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ है, 1.5 घंटा हुआ है। मैंने 70 किलोमीटर बाइक चला लिया, मतलब नॉट बैड यार। और ये भैया हैं मेरे सब्सक्राइबर भी। मोबाइल चलाते हो बड़ा तो सब्सक्राइब कर देना चैनल। क्या नाम है आपका? कल वाले ब्लॉग में आओगे, कल डालूंगा ना उस वीडियो में। तो दोस्तों प्लान ये था, मतलब दीपक भाई के यहाँ पे मैं अभी हाल फिलहाल खा रहा हूँ मठरी, साथ में है चाय। तो अभी मुझे यहाँ से कितना किलोमीटर और दिखा रहा है, तो दोस्तों अभी मुझे 262 किलोमीटर यहाँ से चलना है। और प्लान तो वैसे मैंने अपने हीरो भाई से बोला था कि हीरो भाई मैं लुधियाना आऊँगा, बट अनफॉर्चुनेट शायद वहाँ पे नहीं जा पाऊँगा, क्योंकि अगर मैं वहाँ जाता हूँ तो फिर क्योंकि मुझे सोलन तक पहुँचना है, तो मेरे घर से 350 किलोमीटर सोलन हो रहा है। तो मतलब 350 किलोमीटर जाना फिर दिक्कत हो जाएगा, तो मतलब 150-200 किलोमीटर का और फ़र्क पड़ जाएगा। इसलिए मैं वो कैंसिल करके सीधा सोलन जा रहा हूँ। सोलन में मुझे अशोक भाई मिलेंगे, वहाँ से हम लोग फिर साथ आगे की राइड करेंगे। बाइक में धूल उतना हो गया कि पूछो मत। तो मैं कवर लगा देता हूँ इनका, दोनों सैडल बैग के भी और टैंक बैग का भी, बहुत जरूरी है। अरे इन्होंने बीचों बीच गाड़ी क्यों लगा रखी है भाई, वो भी ओवरटेक वाले रास्ते पे, बताओ। अरे पेल दी भाई साहब, पेल दी। अभी भी देख रहे हो झगड़ा करेंगे पहले। अरे भाई पीछे से गाड़ी आ जाएगा कोई और, आगे बाद में लड़ लेना, साइड इस तरफ गाड़ी खड़ी करके लड़ लो। जैसे जैसे टाइम गुजरता जा
रहा है और धूप बढ़ रही है, काफ़ी तेज गर्मी सी लग रही है अब। ये देखो पैनियर्स के साथ में बच्चा बैठाया हुआ है, क्या बात है ना। मतलब ये जो बनाया हुआ है ना यार, इससे तो लद्दाख जाओ, ऐसे काफ़ी सामान रख लोगे तुम अगल बगल, सबसे बेस्ट। और मुश्किल से खर्चा भी आया होगा इसमें 1500 रुपये का। तो फाइनली दोस्तों मैं पहुंच गया हूँ सोलन, हिमाचल प्रदेश। और आज मैंने जो अपनी बाइक चलाई है वो लगभग 350 किलोमीटर चला है, 340 के करीब। और नोएडा से लेकर सोलन, यहाँ जो अभी मैं जिस फ्लैट में हूँ, ये हमारे अशोक भाई जी हैं, उनका है ये उनकी किचन है, बाथरूम है, ये गैलरी देख रहे हो आप लोग, और ये मेरा सामान है। मैं एक्चुअली DSLR से रिकॉर्ड करने के लिए जा रहा था, बट ये चार्ज ही नहीं है, दोनों बैटरी डिस्चार्ज है। और यहाँ पे अशोक भाई के जो फ्लैट है ये अच्छा है, बहुत काफ़ी अच्छा है यार। ये इसमें पावर की प्रॉब्लम है, पता नहीं क्या। तो बस 5 बज गए, वो आने वाले हैं। मैं आते ही ना बिल्कुल सो गया था बेड में इनके। मैं यहाँ पे 2 बजे पहुँचा था और सो गया था। फिर अभी जगा हूँ, थोड़ा सा फ्रेश हुआ, उसके बाद फिर ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। देख रहे हो आंखें शायद लाल हो रही हो। तो काफ़ी बढ़िया इनका फ्लैट है यार। तो देखो बात कुछ ऐसी है कि मैं 2 बजे यहाँ पे पहुँचा, और यहाँ आने के बाद मतलब पहले से बात हो गई थी। विशाल भाई ने बोला था, जो AVS ब्लॉग उनका चैनल है, कि आप जो है इनसे मिल लेना, अशोक भाई से। और अशोक भाई यहाँ जॉब करते हैं सामने ही। तो 2 बजे वो फ्री नहीं थे, बट उन्होंने अपने यहाँ की फ्लैट की चाबी एक दोस्त को दिया और मुझे यहाँ पे भेजा। मैं तब से और अभी तक 3 घंटे हो गए हैं लगभग, अकेला हूँ फ्लैट में। और ये बहुत बड़ी बात है यार, किसी ने अपना घर जो है किसी अनजान को दे के रखा है। मतलब आप आते हो कहीं बाहर से, मुझे तो जानते भी नहीं है, विशाल भाई ने रेफरेंस बताया होगा। अपने अशोक भाई जो हैं वो बस आने ही वाले हैं, 5:07 हो गया है। और कल का जो प्लान है दोस्तों, वो बंजारन जाना है हमें यहाँ से, सोलन से, जो कि 224-230 किलोमीटर का है। 6.5 से 7 घंटे का रास्ता है, जिसमें हम अगर रुक के जाएंगे तो 8.5-9 घंटे भी लगेंगे। तो देखेंगे ये कि मैं और अशोक भाई ही जाएंगे, बाकी जो राइडर्स है वो वहाँ मिलेंगे। तो हम लोग कल का जो राइड है वो कितने बजे स्टार्ट करते हैं सुबह। आज जो तारीख है वो है 13 अप्रैल, ठीक है। और इस ब्लॉग को मैं यहीं ख़त्म करूँगा। तो उससे पहले बस यही मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे रहा था। ये रहे मेरे बैग्स और बाकी सामान। तो यार पूरे रास्ते में ना मुझे भी थोड़ा सा अंदर से डर सा लग रहा था, वो इस चीज़ को लेकर। जैसे मैं घर से चला था और हिमाचल में मतलब चंडीगढ़ तक तो ठीक था, चंडीगढ़ के बाद मतलब इतनी ज़्यादा ट्रैफिक पुलिस हर जगह लगी हुई है ना, बैरिकेड्स लगा रखे हैं। तो मुझे फील हो रहा था कहीं यार रोक ना ले, कोविड की रिपोर्ट मांग ना ले। तो अभी तक तो ऐसा किसी भी पुलिस वाले ने मुझसे कोविड की कोई रिपोर्ट नहीं मांगी है। और हिमाचल के जो न्यू गाइडलाइंस है, एक नया रूल आ रही है कि 16 के बाद जो भी टूरिस्ट यहाँ पे एंटर करेंगे हिमाचल प्रदेश में, उनको कोविड की नेगेटिव रिपोर्ट जो है वो चाहिए होगी। अदरवाइज दोज टूरिस्ट आर नॉट अलाउड हु डोंट हैव अ सर्टिफिकेट ऑफ नेगेटिव कोविड रिपोर्ट। तो दोस्तों ये भी एक मतलब सरकार की बड़ी क्या चल रहा है मुझे समझ में ही नहीं आ रहा है। मैं बड़ा ही अपसेट हूँ इस चीज़ को लेकर कि यार देखो, जहाँ पे इतने वोट इलेक्शंस हो रहे हैं वहाँ पे आप लोग रैली निकाल रहे हो, वहाँ पे आप झंडे फहरा रहे हो, वहाँ पे करोड़ों लोग जमा हो रहे हैं, और हम लोग जो बेचारे इक्का दुक्का कहीं अपने काम से कहीं घूमने, किसी ज़िंदगी को एक मकसद की ओर लेके जाना चाहते, जीना चाहते हैं, उनको आप लोग 50 चीज़ें बंधक बना रहे हो। ठीक है, ये गलत बात है। तो मुझे नोएडा से और यहाँ तक आने में कोई दिक्कत नहीं हुई। बस लास्ट में यहाँ पे मतलब मैंने क्या कुछ खाया वो बता दूँ आप लोगों को। 2 जगह मैंने गन्ने का जूस पिया, बाकी मैंने एक बोतल पानी का बिस्लरी लेके चला था, वो पीता हुआ आया हूँ। इसके अलावा मैंने सुबह में आपने देख ही लिया होगा, चाय नाश्ता किया था मठरी। और यहाँ पे आने से पहले, अशोक भाई के फ्लैट में आने से पहले 5 किलोमीटर दूर पहले वहाँ पे मैंने छोले कुलचे खाए थे, जिसका जो प्राइस लिया उन्होंने 20 रुपये। मतलब कुलचे को बीच से काट के उसमें छोला गिरा के और दिया। तो मैं बोला यार ऐसा क्यों दे रहे हो? कह रहा बाबूजी अगर आप 2 लोग हैं ना, यानी कि कुलचे अगर 2 होंगे तो आपको डबल चार्ज देना पड़ेगा, और छोले अलग से लोगे तो यानी 40 रुपये। ना जी समझ सकता हूँ, क्योंकि हम लोग पहाड़ में आ गए ना अब, इसलिए हर चीज़ का प्राइस डबल हो जाता है। मैगी पूछा तो 60 रुपये। मैंने यार मैगी तो केदारनाथ में हमने इतनी पहाड़ में खाया है, 40 रुपये, आप 60 रुपये। मैंने कोई बात नहीं सर जी, ठीक है।
तो बस ऐसे ही मतलब बता दे रहा हूँ आप लोगों को रेट कि ऐसा भी है रेट। चलो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे बाकी दोस्तों के साथ, और अशोक भाई से मिलाऊंगा अगले वीडियो में। अभी वो शायद थोड़ा लेट हो जाए आने में, इस वजह से। चलो वीडियो खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी न्यू ब्लॉग न्यू वीडियो में। तब तक के लिए एज ऑलवेज गो फॉर योर पैशन एंड लिव फॉर योर ड्रीम। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माय ब्लॉग एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल। सब्सक्राइब कर दिया करो यार, आपका तो कुछ जाएगा नहीं, मेरा जरूर कुछ ना कुछ भला हो जाएगा, तो प्लीज सब्सक्राइब।